हे गाइस, वेलकम टू माय व्लॉग। सुबह हो गई है, सुबह के बज गए हैं 8। और देखिए हम अपनी दुनिया में ही खड़े हैं, क्योंकि दुनिया में तो सारे काम होते ही हैं। तो दुनिया में आने के पहले तो मैंने सारे घर बाहर के काम कर लिए थे, झाड़ू पोछा, बर्तन वर्तन जो रात के थोड़े से खाने पीने के डले रहते हैं। तो गाइस अभी तो मैंने है ना किचन में आके बहुत कुछ कर लिया है, लेकिन वीडियो शूट अभी कर रही हूँ। तो अभी आपको चलो दिखाती हूँ कि मैंने आज क्या किया है और क्या करने वाली हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैंने प्याज, टमाटर, धनिया, सौंफ, जीरे तेल में डाल के थोड़ा सा हल्का हल्का प्याज को बड़ी बड़ी काट के, टमाटर को बड़ी बड़ी काट के फ्राई कर लिए हैं। अब इसे ठंडा हो जाएगा तो उसको पीस लेंगे। यहाँ पे मैंने कटहल काट के रख लिया। आज कटहल की सब्जी बनना है, तो ये कटहल को फ्राई करेंगे, इसको खाली करके तो इसी में फ्राई कर लेंगे। तो गाइस आज की तो हमारी सब्जी कटहल की बन रही है। तो देखिए गाइस यहाँ पे कटहल फ्राई हो गई है। यहाँ पे चढ़ा दी मैंने दाल, यहाँ पे भून रहे हैं हम मसाला कटहल के लिए। तो कटहल की सब्ज़ी में मसाला ही मसाले की बनती है और सूखी बनती है, रसीली मुझे अच्छी नहीं लगती है, इसलिए देखिए यहाँ पे मसाला भून रहा है। यहाँ पे बहुत बढ़िया कटहल अच्छी मैरून कलर की फ्राई हो गई है। तो जब सब्ज़ी बनती जाएगी तो आपको शूट करके ज़रूर दिखाएँगे। हमारा आ गया है अकेडमी से, तो चने बादाम खा रहा है। आज सुबह से जल्दी नहीं खा के गया था। और यहाँ इसकी चलने लगी है टीवी। देखिए गाइस हमारी कटहल की सब्जी बन गई है यहाँ पे। और देखिए कितनी बढ़िया सब्जी लग रही है, देखने में ही बहुत ही अच्छी लग रही है। कटहल की सूखी सब्जी बन गई है हमारी यहाँ पे। यहाँ पे प्याज काट लिए, टमाटर काट लिए। तो दाल फ्राई होगी, जो दाल की सीटियाँ हो चुकी हैं इसे खोल के हम दाल फ्राई करेंगे और साथ में चावल भी चढ़ा देंगे। गाइस हमारे हस्बैंड आ चुके हैं। अच्छा जी, हस्बैंड आ गए। और बताइए आप क्या चल रहा है आपका? खाना बन रहा है हमारा।